जाजपुर रोड सहर में विपदसंकुल अवस्था शह शह विद्युत ट्रांसफर्मर केउठी हाथ पाहांतारे तो आउ केउठी तले झुलुछि। खोला पड़ी फ्यूज बॉक्स लटकी रही हाई भोल्टेज तार। विपद आशंका थिले भी मुकुला ट्रांसफर्मर प्रति आखि बुझी देइछि प्रशासन। देखंतु ए रिपोर्ट। पादे पादे विपद उपरे तले सबुटी झुलुछि मृत्युर फास। विभिन्न स्थान में मुकुला पड़ी विद्युत ट्रांसफर्मर। फ्यूज बॉक्स खोला थिबा बेले तल को लटकी रही हाई भोल्टेज तार। अनेक स्थान में सर्विस खुंटरे लगी हेवी ट्रांसफर्मर। मुख्य रास्ता कड़ हो अबा जनगहलीपूर्ण छक बजार सबुटी समान अवस्था। टिके असावधानता हेले जीवन चलीज जहां लोकों मध्य असंतोष देखा देछि। गोटे ट्रांसफर्मर बसिबो तार सुरक्षा बाड़ दबा माने जरूर, किंतु वर्तमान देखा जाउछि प्राय जेउटी ट्रांसफर्मर बसिछि रास्ता कड़ हो बा अन्य जगह हो कोउटी सुरक्षा बाड़ ना। ता द्वारा कौन होची ना गाई गोरु ठूँ आरंभ कर अनेक छोट बड़ दुर्घटना घटुची। ये प्रत्येक मुहूर्त में गाई गोरु मनीष लाखी मृत्युवरण कर संभावना अच्छी। या प्रति विद्युत विभाग कौन प्रशासन ए पदक्षेप नौना उचित पदक्षेप ना। बारंबार आम दाबी कर आसुँ जिते जगार सब ट्रांसफर्मर लगाई से ट्रांसफर्मर चारिपटे सुरक्षा बाड़ दि जाऊ। यह विद्युत विभाग खामखियाली मनोभाव जो आज पर्यंत कौन काम हो पारना। मुकुला ट्रांसफर्मर पूर्व अनेक थर दुर्घटना घटी। विपद आशंका थिले भी नेस्को जाणीशुणी अणदेखा करुवा अभियोग होइछि। सेपटे एने प्रतिक्रिया रखी नेस्को अधीक्षण जंत्री कहिसेंति खूब शीघ्र समस्यार समाधान करा जिवो। जाजपुर रोड कहतु कलिंगनगर कहतु जो आंचलिक जो गुड़ाक अच्छी रिजनल सबस्टेशन अंडर रोचे अधिकांश स्थान में तार अवस्था ट्रांसफर्मर अवस्था भारी भारी खराब दयनीय अवस्था अच्छी। तार मरामती स्वतंत्र भाव में स्कीम रही है। आप देखिए रास्ता कड़े अति माने स्पर्शकातर भाव में ट्रांसफर्मर रास्ता कड़े लगी जेकोसी मुहूर्त में दुर्घटनार संभावना रही। सबस्टेशन में बाड़ बाड़ फेंसिंग होता है आपंकर ये बाउंड्री वाल होता। एबे आम देखुँ किसी जगह डैमेज नुआ सबस्टेशन होमर यहाँ गोटे प्रस्ताव रही से गुड़िक सेफ्टी दृष्टि सब फेंसिंग बाउंड्री वाल करने। हाँ किसी दिन भर प्रस्ताव अच्छी आमको सब मागी से सब एस्टिमेट तैयारी कर देवु। आगु को किसी बड़ अघटन घटी धनजीवन हानि होबार आशंका को एड़ाई दि जाई न पारे। तेणु विद्युत विभाग तुरंत दृष्टि दे पदक्षेप नेबा जरूरी। जाजपुर कैमरा पर्सन सरोज प्रभुदत्त महांती, न्यूज 7।